हेलो नमस्कार दोस्तों। मेरे पास ये एक 120 वोल्ट की फोक्स लाइट है जो कि अभी बंद है। तो आज हम चेक करेंगे इसमें न क्या ख़राब हुआ और इसे न कैसे ठीक करें। तो मैं इसकी नंद लगा देता पिन। ये स्विच ऑन का बिल्कुल भी काम नहीं दे रहा है। ये ब्लिंक कर रहा है। तो एक बार खोल देता हूँ मैं इसे। न तो ये वायर का न टुकड़ा लेना है, तो जहाँ से हमें न कोई पॉइंट न ब्लैक दिखाई दे रहा है उसकी न दोनों तरफ से न ये देखिए पॉइंट, ये 3-4 मतलब बीच में से न फ्यूज हो चुके, इसलिए हमें नीचे करना है। इसे ब्रेक वाले पॉइंट को न तोड़ देना है और इसके ऊपर कई की सहायता से इसे सोल्ड कर देना। ये देखिए अब ये एलईडी लाइट पूरी तरह वर्क कर रही है। इस तरह आप अपने नए घर पे भी एलईडी लाइट को ठीक कर सकते हैं। आपको मेरा वीडियो न पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। ओके, थैंक यू।